Hello students, I welcome you back once again to this video lecture series, and I hope you all are doing fine and taking all the precautions and staying at your homes. Today we will continue the chapter Journey to the End of the Earth by Tishani Doshi. In the last video lecture we had stopped on page number 22 in the book Vistas, and today we will start from the subheading, that is Walk on the Ocean. This is the last part of the chapter, and today we will try to complete the text of the chapter. So till now in the chapter we have studied about the importance of Antarctica in the global ecosystem, about the phytoplanktons, about the global warming and climate change which is affecting Antarctica and also the rest of the planet. We have also studied about the author's experiences as she traveled that continent, and she's trying to alarm us, she's trying to warn us of the consequences of our actions, and she's also telling us to take care of our little actions to preserve the planet, so that in the end our planet can be saved from all the harmful consequences which are the probable outcomes of the pollution and the deforestation and all the human actions. Okay, so ye chapter bahut hi important isliye hai because it concerns everyone, every human being. Ye kisi ek country ya kisi ek writer ya kisi ek जॉनर में फिक्स नहीं है. ये चैप्टर सबके लिए इम्पॉर्टेंट है बिकॉज अर्थ के साथ जो भी होगा, अर्थ पे जो भी होगा वो हर किसी को अफेक्ट करेगा. सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू टेक दिस चैप्टर सीरियसली एंड टू टेक हीड ऑफ ऑल दैट द ऑथर इज टेलिंग अस. सो वी विल कंटिन्यू फ्रॉम द सब हेडिंग वॉक ऑन द ओशन. आई रीड, माई अंटार्कटिक एक्सपीरियंस वॉज फुल ऑफ सच एपिफनीज, but the best occurred just short of the Antarctic Circle at 65.55 degrees south. The Shukalski had managed to wedge herself into a thick white stretch of ice between the peninsula and Tadpole Island, which was preventing us from going any further. The captain decided we were going to turn around and head back north. But before we did, we were all instructed to climb down the gangplank and walk on the ocean. So there we were, all 52 of us, kitted in Gore-Tex and glares, walking on stark whiteness that seemed to spread out forever. Underneath our feet was a meter thick ice pack, and underneath that, 180 meters of living, breathing salt water. In the periphery, crabeaters, seals were stretching and sunning themselves on ice floes, much like stray dogs will do under the shade of a banyan tree. It was nothing short of a revelation. Everything does indeed connect. So in this paragraph, the author is telling us that Antarctica was a place of epiphanies for her. मतलब जब ये अंटार्कटिका गए तो इन्होंने बहुत सारे मोमेंट्स ऑफ रियलाइजेशन फील किए. ऐसा हमारे साथ भी होता है जब हम किसी चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं या किसी चीज़ को जनरली हमारे नज़रों से गुजरती है तो हम उस पर ध्यान नहीं देते, बट एक ऐसा मोमेंट कभी आता है, ओके, व्हेन विद इन सेकेंड्स एंड फॉर अ फ्यू सेकेंड्स अ सर्टन सॉर्ट ऑफ रियलाइजेशन डॉन्स ऑन अस, और हमको लगता है कि अरे इस बारे में तो मैंने कभी सोचा ही नहीं, इस एस्पेक्ट पे, इस पहलू पे तो मैंने कभी सोचा ही नहीं, ये एक नया रियलाइजेशन आया है मेरे अंदर. सो दिस इज व्हाट द ऑथर इज आल्सो टॉकिंग अबाउट. और ये कहती है कि अंटार्कटिका में इन्होंने ऐसे बहुत सारी मोमेंट्स फील किए जब इन्होंने चीज़ों को एक अलग थॉट प्रोसेस, एक अलग लेंस से देखा. सो वन सच मोमेंट वॉज वेन दे हैड टू एक्चुअली वॉक ऑन द आइस. ठीक है, अभी तक ये शिप पे ट्रैवल कर रहे थे लेकिन एक ऐसा मोमेंट आया जब इनकी शिप आइस में स्टिक हो गई और वो आगे मूव नहीं कर रही थी. सो द कैप्टन डिसाइडेड कि ये लोग वापस जाएंगे, जिधर से आए वहीं पे वापस जाएंगे. बट बिफोर गोइंग बैक ही इंस्ट्रक्टेड ऑल ऑफ देम, ऑल द 52 पीपल ओवर देयर, टू क्लाइम डाउन द शिप एंड वॉक ऑन द आइस. ओके, सो दिस वॉकिंग ऑन आइस वॉज अ वेरी memorable experience for Tishani Doshi and everyone as well over there.
So, what was memorable, or what was interesting, or what was exciting, और व्हाट वाज द रियलाइजेशन वाज दैट जब वो वहां पे वॉक कर रही थी, सो उन्होंने देखा कि चारों तरफ सिर्फ बर्फ ही बर्फ है. इट वाज अ कंप्लीट स्टार्क व्हाइटनेस. और इन्होंने, इन लोगों ने पूरा गोर्टेक्स एंड ग्लेयर्स पहन रखा था. गोर्टेक्स एंड ग्लेयर्स वही जो किट होती है जो लोग ऐसे जर्नीज पे पहनते हैं. यू कैन सी द पिक्चर इन द स्लाइड. ओके, सो दे वर वॉकिंग ओवर देयर एंड दे सॉ दैट देयर वर सील्स वहाँ पे. जैसे कि आप पोलर रीजन्स या अंटार्कटिका के फोटोज देखते होंगे चैनल्स पे या यूट्यूब पे या कहीं भी. सो यू वुड हैव सीन के वो वहाँ पे वहाँ के जानवर जैसे सील्स और पेंगुइन्स और पोलार बियर्स ये सारे वहाँ पे होते हैं. सो दे सॉ देयर वर एनिमल्स अराउंड. क्रैबेटर सील्स भी वहाँ पे थे. सो ये जो वॉक कर रहे थे जिस बर्फ पे, वो एक्चुअली जो था वो कुछ मीटर्स थिक था. ओके, इट वाज 180 मीटर्स थिक आइस. एंड उसके नीचे क्या था? लिविंग ब्रीदिंग सॉल्ट वाटर. सो दे वर बेसिकली वॉकिंग ऑन द ओशन. ठीक है, ओशन पे ही वो वॉक कर रहे थे. वो ओशन का पानी ही था जो जम गया था एंड ऑन विच दे वर एबल टू वॉक. सो ये एक बहुत ही एक्साइटिंग एक्सपीरियंस था उनके लिए. सो व्हाट शी रियलाइज्ड व्हेन शी सॉ ऑल द सील्स वहाँ पे जो क्रैबीटर सील्स है. अच्छा, वन पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन इज दैट क्रैबीटर सील्स जो है उनका नाम इज क्रैबीटर बट दे डोंट ईट क्रैब्स. ओके, इनफैक्ट दे ईट द क्रिल. व्हाट इज क्रिल? क्रिल इज एक्चुअली द माइक्रोस्कोपिक प्लैंक्टन्स. प्लैंक्टन्स जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, बोथ माइक्रोस्कोपिक एंड विजिबल फ्रॉम द नॉर्मल आई. तो ऐसे जो कीड़े मकोड़े होते हैं पानी पे जो तैरते रहते हैं, ये सील्स उन्हीं को खाते हैं एंड उसी को हम क्रिल बोलते हैं. सो दोज सील्स वर कंप्लीटली इन अ रिलैक्स्ड मूड और वो वहां पे स्ट्रेच कर रहे थे धूप में, काइंड ऑफ सनिंग देमसेल्व्स इन द समर लाइट, जो वहां पे धीमी लाइट जो होती है एंटार्क्टिका में. सो दैट इज अ 24 आवर लाइट. ओके, सो 24 आवर्स आपको लाइट मिलती है वहां पे. सो द सील्स वर रिलैक्सिंग एंड सनिंग देमसेल्व्स ऑन द आइस मच लाइक स्ट्रे डॉग्स विल डू अंडर द शेड ऑफ अ बैनियन ट्री. सो ये जो उन्होंने देखा सील्स को रिलैक्स करते हुए, तो उनको क्या याद आया? अपनी कंट्री, अपना मे बी शहर जहाँ पे वो रहती थी. ओके, एंड वहाँ पे क्या उनको याद आया कि वहाँ पे जिस तरह नॉर्मल स्ट्रे डॉग्स जो होते हैं जो रोड पे या जो नॉर्मल जो डॉग्स होते हैं वो क्या करते हैं? वो भी ऐसे ही आराम करते हैं धूप में जब दे आर फ्री एंड दे लाई अराउंड. और सो दिस सिमिलैरिटी. ओके, कि वो दो अलग अलग जगह हैं. ओके, द प्लेस वेयर शी लिव्स जनरली एंड द प्लेस वेयर शी हैज़ गॉन, ये दो अलग अलग जगह हैं, एकदम कम्प्लीटली डिफरेंट लैंडस्केप्स हैं. ओके, बट स्टिल देर इज दिस सिमिलैरिटी कि वहाँ पे सील्स आराम कर रहे हैं और वहाँ पे डॉग्स आराम करते हैं. सो एवरीवेयर द वर्ल्ड इज सम हाउ कनेक्टेड. तो ये जो इनके पास इनके दिमाग में जो ये रियलाइजेशन आया अपने पास जो सील्स को उन्होंने देखा, सो दिस वॉज शी सेज नथिंग शॉर्ट ऑफ अ रेवलेशन. एवरीथिंग डज इन डीड कनेक्ट. सो शी फेल्ट दैट एवरीथिंग वॉज कनेक्टेड. हम दुनिया में कहीं भी हो, हम दुनिया के एक्सट्रीम कॉर्नर्स ऑफ द वर्ल्ड से कनेक्टेड होते हैं. हमारा जो अर्थ है और हमारा जो प्लैनेट है, ये हर तरह से कनेक्टेड हैं. सो वी कैन नॉट से दैट वी आर सेपरेट फ्रॉम द पीपल हु आर इन अमेरिका और हु आर इन चाइना और अलग अलग जो कंट्रीज और नेशनैलिटीज़ के लोग हैं. हम नहीं कह सकते कि हम उनसे अलग हैं. ओके, इनफैक्ट वी आर ऑल पार्ट ऑफ द सेम स्पीशीज. वी आर ऑल द सेम फॉर नेचर. ओके, सो दिस इज वॉट शी रियलाइज व्हेन शी सॉ दिस सीन अराउंड हर. Okay, then moving on, 9 time zones, 6 checkpoints, 3 bodies of water and many ecospheres later, I was still wondering about the beauty of balance in play on our planet. How would it be if Antarctica were to become the warm place that it once used to be? We will be around to see it, or would we have gone the way of the dinosaurs, mammoths and woolly rhinos?
So she's somehow coming to a conclusion, Tishani Doshi, and she's telling us that itne checkpoints, night time zones or water bodies or ecospheres ko travel karne ke baad, in ye tab ye tabhi yahi soch rahi thi ke hamare pure planet pe kitni achhi balance hai. The nature is so much balanced and nature has been created in such a balanced manner. ठीक है कि हर जगह का अपना एक सिस्टम है, एक प्लान है जो दुनिया भर में बैलेंस्ड है. ओके, सम हाउ और दी अदर एवरीथिंग इज कनेक्टेड एंड इट इज क्रिएटिंग अ सॉर्ट ऑफ बैलेंस. तो इसका मतलब ये भी होता है कि अगर एक प्लेस डिस्टरप्ट होता है, एक जगह का बैलेंस डिस्टर्ब होता है, तो ऑब्वियसली उसका इफेक्ट दूसरे जगह के बैलेंस पे भी पड़ेगा. ओके, सो ये कह रही है टुवर्ड्स द कंक्लूजन दैट क्या पता एंटार्क्टिका आने वाले टाइम में फिर से वैसा ही वार्म हो जाए जैसा कि वो पहले था. ओके, वी डोंट नो. ओके, वी कैन ओनली मेक गेसेस. एंड शी इज ऑल्सो मे बी काइंड ऑफ फॉर थिंकिंग और मे बी काइंड ऑफ वंडरिंग कि हम भी एक दिन ऐसा होगा कि हम भी ये सब चीज़ें देखेंगे चेंज होते हुए. द वर्ल्ड विल अगेन गो बैक टू वेयर इट केम फ्रॉम. मे बी वी विल बी अलाइव और मे बी वी विल हैव डाइड बाय दैट टाइम. सो इन एनी केस क्या होगा हमको नहीं पता है. ओके, वी डोंट नो द फ्यूचर. वी कैन ईदर सर्वाइव और वी कैन ईदर डाई एंड वी कैन बी एक्सटिंक्ट. Human species can become extinct like all the other species that have got extinct, like the dinosaurs, the mammoths, the woolly rhinos. So she is only making guesses and she is only trying to kind of tell us ke hum bhi masters nahi hai apne planet ke. Ek din aisa bhi aa sakta hai when we can get extinct. So we should just be humble people and we should not try to be the masters of the planet. Okay, so she's saying that who's to say, but after spending 2 weeks with a bunch of teenagers who still have the idealism to save the world, all I can say is that a lot can happen in a million years, but what a difference a day makes. So Tishani Doshi is concluding on the note that 2 hafte aisi jagah pe guzarne ke baad, यंग स्टूडेंट्स के साथ, यंग बच्चों के साथ जिनके अंदर अभी भी वो आइडियलिज्म है, वो एंथुजियाज्म और पैशन है वर्ल्ड को सेव करने का, ठीक है, तो ऐसे सिचुएशन में 2 वीक्स गुजारने के बाद वो वंडर कर रही हैं दैट कितना कुछ हो सकता है मिलियन ईयर्स में, हमारा प्लैनेट कितना कुछ चेंज हो सकता है. बट इतना अगर आप एक दिन भी क्वालिटी का गुजारते हैं और हर चीज़ को रियलाइज़ करते हैं तो वो एक दिन भी बहुत इम्पॉर्टेंट है. ओके, मिलियन ईयर्स में जिस तरह बहुत कुछ हो सकता है उसी तरह एक दिन में भी बहुत कुछ हो सकता है. इन शॉर्ट शी इज़ टेलिंग अस दैट वी शुड नॉट थिंक दैट अब बहुत लेट हो चुकी है, अब हम प्लैनेट को सेव नहीं कर सकते हैं. इफ़ वी हैव दैट विल पावर, इफ वी हैव दैट desire to save the planet, desire to do good, then we can definitely change the planet and do good for the planet in some way or the other. So she's telling us that in just one day she had an experience of a lifetime and she has shared that experience with us over here. So this is the end of the chapter. And I hope you have learnt a lot from the writer's experience and you have also learnt lessons as to how we can act and try to save the planet in our own small ways. Okay, so we will stop over here and in the next lecture we will hopefully continue with the next chapter. So please read the chapter and try to take down your own notes, and any doubts if you have, you can put them in the comments so that I can answer them. So thank you and hopefully see you again.